तेरी और जान दे भैया, जान दे भैया। गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। तो आज मैं आप लोगों के साथ अपनी डेली मॉर्निंग रूटीन शेयर करने लगा हूँ। देखें आप, सुबह सुबह का टाइम है, अभी सुबह सुबह का। तो पहले हम बांध रहे हैं बैफलो को। ये पानी पियाकर इधर बांधना है अब इन किलों पर। ये आ रही हैं 2 बैफलो। फ्लो इधर हमने पराली रखी हुई है। ये चलो भाई, चलो भाई। तो भाई सुबह सुबह का टाइम है, सूरज भी अभी निकल रहा है। इधर भी देख लो गाँव का माहौल। इधर पानी पी रही हैं मिर्चें, बांध से आ रही हैं पीकर पानी। ये भाई किला इसका उखड़ गया है, ये लगाने लगे। ओ देखो भाई, और पराली खराब कर दिया है। ये है काम में, देखो भाई। ओ खलो जा, आजे आया आया। चलो भाई, चलो भाई। आया छड़तियां जे कवरी लो। तेरी और पाने देता है। चलो भाई, चलो भाई। जान दे, जान दे, जान दे भैया, जान दे भैया। लॉरी आ गई हैं सारियां बच्चा। दो और आ गई हैं भैया, आ गई हैं। चलो भाई, चलो भाई, शाबाश। अब दे कल्याण दे। लो जी, फाइनली हमने सारी भैंसें इधर बांध दी हैं। अब इधर ये रेस्ट करेंगी, आराम करेंगी, कुछ जगह है नीचे। तो ये थी आज की हमारी मॉर्निंग डेली रूटीन, जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। आप इस चैनल को लाइक कर देना। तो अगली वीडियो में